आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं 21 अक्टूबर का फर्स्ट एडिटोरियल। टाइटल आपको दिया है प्लगिंग द लीक। ये जो प्लग शब्द है इसका मतलब देखिए क्या होता है। इसका मतलब होता है कोर्क या ब्लॉक या फिल। ठीक है, एक प्रकार से जब कोई लीकेज आ गया, लीक समझते ही हैं आप कि कहीं से कोई चीज निकलना शुरू हो जाती है। ठीक है, जैसे नल है वो लीक कर रही है तो पानी टपकना शुरू हो जाता है। तो उस लीक में कुछ आप ऐसा कुछ लगा दें, कुछ उसमें फंसा दें ताकि वो लीक ना हो। उस प्रोसेस को हम कहते हैं प्लग करना। प्लग करना मतलब उसमें कोई चीज़ को ठूंस देना, उसमें कोई कॉर्क लगा देना, उसको ब्लॉक कर देना ताकि वो लीकेज खत्म हो जाए। तो यहाँ पे लीक को ब्लॉक करने की बात है, लीक को यहाँ कॉर्क करने की बात है। ठीक है, प्लग यहाँ पे वर्ब होगा द। अब हालांकि यहाँ तो इस सेंटेंस तो है नहीं, तो फिर इस प्लगिंग को माना जाएगा जेरेंड। द यहाँ पे डिटर्मिनर है, लीक यहाँ पे नाउन है। ठीक है, तो प्लगिंग द लीक का मतलब लीक को बंद करना, लीक में एक कहते हैं ना आप आम बोलचाल की भाषा में डार्ट लगाना, तो वो है ये प्लग द लीक। अब देखिए किस बारे में एडिटोरियल है ये। जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस जो है उसको लेकर है। भारत निर्यात करता है राइस का, और भारत ने 500 टन जो निर्यात किया था राइस का, उसमें ये कहा गया है, यूरोपियन कंट्रीज ने शिकायत की है कि ये जो हमने आयात किया है, मतलब उन्होंने आयात किया हमारे देश से भेजे गए चावल को, तो उन्होंने कहा कि जेनेटिकली मॉडिफाइड है, ऑर्गेनिक राइस नहीं है। अब जेनेटिकली मॉडिफाइड क्या है ये सब हम डिस्कस करेंगे इस एडिटोरियल के थ्रू। तो इस एडिटोरियल में जेनेटिकली मॉडिफाइड बीटी जो क्रॉप होती हैं उसके बारे में ये सब डिस्कशन किया गया है। भारत कह रहा है कि भाई हम लोगों के पास ऐसी व्यवस्था ही नहीं है, हम लोग इस तरह से कोई जेनेटिकली मॉडिफाइड जो राइस है वो एक्सपोर्ट कर ही नहीं सकते। वो एक अलग बात है कि हम लोग प्रयोग करते रहते हैं और प्रयोग के दौरान हो सकता है कि वो लीक हो गया हो चीज़ें, तो उस लीक को प्लग करने के लिए ये एडिटोरियल लिखा गया है कि उस लीक को प्लग करें, उस चीज़ को ब्लॉक करें, उस चीज़ को आप क्या कह सकते हैं रोक दे वहीं पर। अब देखिए विस्तार से पढ़ते हैं। जो भी अंडरलाइन पार्ट है रेड कलर में है वो सारे सब्जेक्ट हैं भाई। सिंस जून से ही द एक्सपोर्ट ऑफ अबाउट 500 टन्स ऑफ राइस। तो जून से ही सिंस का प्रयोग हम करते हैं ये बताने के लिए कि पॉइंट ऑफ टाइम है, निश्चित समय है, टाइम का आपको नाम दे रखा है। तो यहाँ पे जून मंथ का नेम दे रखा है, इस कारण से सिंस है। अगर मान लो ये होता 3 महीनों से होता तो फिर आप ऐसे कंडीशन में 4 लगाते, सिंस नहीं लगाते। तो जून से ही जो एक्सपोर्ट है किसका, लगभग 500 टन चावल का, कहां से एक्सपोर्ट हुआ, भारत से। ये एक्सपोर्ट है, इसकी वर्ब हैज ट्रिगर्ड है। ट्रिगर का मतलब क्या होता है वो भी नोट कर लीजिए। तो ये तो एक वर्ड हो गया पहला। ट्रिगर जो है इसका मतलब होता है कॉज, ये कारण बना है। ट्रिगर का उत्प्रेरित करना भी होता है। तो ये कारण बना है किस चीज का, एन अप्रोर। अप्रोर क्या होता है, अप्रोर का वैसे तो कोलाहल, शोरगुल ये सब होता है। यहां पे इसका मतलब प्रोटेस्ट कह सकते हो या फिर आप इसे कंप्लेंट कह सकते हो, शिकायत, विरोध, ये सब मतलब निकलेगा। हमें किसी भी जब टेक्स्ट पढ़ते हो ना, कोई भी टेक्स्ट में कोई वर्ड का मीनिंग क्या निकलता है वो डिपेंड करता है उसके कॉन्टेक्स्ट पर। इसका कॉन्टेक्स्ट आपको ये बता रहा है कि अप्रोर का मतलब है वो प्रोटेस्ट या कंप्लेंट के अर्थ में हुआ है। तो ये कारण बना है किसका, शिकायत का। इन सेवरल यूरोपियन कंट्रीज, किसमें, अनेकों यूरोपियन कंट्रीज में। ऑन द ग्राउंड्स, ग्राउंड का मतलब मैदान होता है, ग्राउंड्स का मतलब आधार होता है। ठीक है, इस आधार पर, आधार क्या है, दैट कंजंक्शन है कि इट वॉज जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस। कि इन्होंने शिकायत क्यों करी, इन्होंने कहा कि जो ये राइस हमने भेजा है ना ये जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस है। ठीक है, अब जेनेटिकली मॉडिफाइड क्या होता है, ये आनुवांशिक रूप से परिष्कृत चावल है। कहने का मतलब एक तो ऑर्गेनिक चावल हो, प्राकृतिक तरीके से उगाया गया हो, एक उसके जीन में कुछ परिवर्तन करके उसकी गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए कुछ चेंजेस करके उसको कृत्रिम तरीके से उसको ग्रो किया गया हो, उसको बोलते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस। ठीक है, तो ये एक सेंटेंस हुआ भाई। इस सेंटेंस में द एक्सपोर्ट सब्जेक्ट है, उसकी वर्ब तो हैज ट्रिगर्ड है। इट सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब वॉज है। सेवरल के साथ नाउन प्लूरल आती है तो यहां पे कंट्रीज है। ठीक है, अप्रोर है वो नाउन है क्योंकि आर्टिकल लगा हुआ है। अप्रोर का मतलब कंप्लेंट या प्रोटेस्ट है। ट्रिगर का मतलब कोज है, ये इसकी वर्ब है। हैज है इस कारण से थर्ड फॉर्म है। ग्राउंड का मतलब मैदान है, ग्राउंड्स का मतलब आधार है, बेसिस है, तो ये बेसिस के अर्थ में आ रहा है। समझ में आ गया होगा। आगे देखिए, दिस इमर्ज्ड
इमर्ज का मतलब सरफेस होना, सामने आना, उभर कर आना, ठीक है। तो ये चीज सामने कब आई? ड्यूरिंग अ चेक, जब एक जांच हुई। जांच किसने करी? बाय द यूरोपियन कमीशन रैपिड अलर्ट सिस्टम फॉर फूड एंड फीड। फूड भोजन, फीड चारा। तो एक यूरोपियन कमीशन का रैपिड अलर्ट सिस्टम है फूड और फीड को लेकर। इस सिस्टम ने जब जांच की गई ना, तब ये चीज सामने आई। दैट वाज टेस्टिंग। अब ये जो सिस्टम था ये क्या कर रहा था? ये जांच रहा था, टेस्ट कर रहा था राइस फ्लोर, चावल के आटे को, बाय द फ्रेंच कंपनी वेस्टहो, ठीक है। इसके द्वारा, फ्रेंच कंपनी है वेस्टहो इसका नाम है, इसके द्वारा जो चावल का आटा दिया गया था उसकी जांच कर रहा था ये, ठीक है। तो दिस की वर्ब तो इमर्ज्ड है। इमर्ज का मतलब सरफेस है या फिर उभर कर आना है, सामने आना है। ड्यूरिंग प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन अपने बाद में ऑब्जेक्ट लेगा, ऑब्जेक्ट चेक है, चेक नाउन है, इससे पहले आर्टिकल है। बाई प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट फिर यूरोपियन कमीशन का ये जो सिस्टम है ये वाला है, ठीक है। द डिटर्मिनर है तो ये नाउन हो गया। तो ये चीज सामने तब आई जब एक जांच की गई थी इस सिस्टम के द्वारा, जो कि क्या कर रहा था? ये सिस्टम जांच रहा था राइस फ्लोर को, चावल के आटे को। ये किसके द्वारा दिया गया था? फ्रेंच कंपनी वेस्टहो के द्वारा, ठीक है भाई। आगे देखिए, दिख रहा होगा ना आपको ये। देखो एक बार नीचे कर देता हूं इसको। इन जून में, अब देखो इन लगा रखा है क्योंकि जब आप डेट की बात करते हो तो ऑन लगाते हैं, आप मंथ या ईयर की बात करते हो तो इन लगाते हैं। तो जून में फ्रांस हैड इश्यूड, फ्रांस की वर्ब हैड इश्यूड है, फ्रांस ने जारी किया अ नोटिफिकेशन, एक अधिसूचना फॉर अनऑथोराइज्ड जीएम राइस फ्लोर। अनऑथोराइज्ड का मतलब इलीगल कह दीजिए, अनसर्टिफाइड कह दीजिए, तो ये यहां पे अर्थ देगा इलीगल का, जो कि कानूनी रूप से वैध नहीं है, ठीक है। तो फ्रांस ने इश्यू किया था एक नोटिफिकेशन, किसके लिए? जो इलीगल जीएम राइस फ्लोर है उसके लिए। आइडेंटिफाइंग, ये पहचान करते हुए, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है। इंडिया, इसने ये कहा कि भारत जो है ना वो पॉइंट ऑफ ओरिजिन है, भारत से ये चीजें उद्गम होता है, भारत से इसका, भारत से ये पैदा होता है राइस, उसी से राइस फ्लोर है। एन अलर्टिंग, और अलर्ट करते हुए मतलब चेतावनी देते हुए, किसको? ऑस्ट्रिया, बेल्जियम, चेक रिपब्लिक, जर्मनी, इटली, नीदरलैंड्स, पोलैंड, स्पेन, यूके, यूएस, इनको कहा कि ये पॉसिबल डेस्टिनेशन है, ठीक है, कि ये संभावित रूप से यहां पहुंचता है। प्रोडक्ट्स मेड विद द फ्लोर, इस आटे से बनने वाले प्रोडक्ट्स यहां पहुंचते हैं, ये अलर्ट दिया, ठीक है। यहां एक सेंटेंस पूरा हो गया। फ्रांस की वर्ब तो हैड इश्यूड है। इन जून बता दिया मैंने, इन क्यों आया? तो जून के महीने में फ्रांस ने एक नोटिफिकेशन जारी किया, किसके लिए? अनऑथोराइज्ड जीएम राइस फ्लोर। जीएम राइस फ्लोर तो पूरा कंपाउंड नाउन है, जब एक से अधिक नाउन आती है तो कंपाउंड नाउन कहलाता है। नाउन को मॉडिफाई करने वाला वर्ड एडजेक्टिव है, तो ये अनऑथोराइज्ड एडजेक्टिव और पास्ट पार्टिसिपल है। तो एक यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया जीएम राइस फ्लोर को लेकर, जो कि अनाधिकृत है, इलीगल है। ये आइडेंटिफाई करते हुए, तो जब जो साइमल्टेनियस एक्शन हो और उसमें से एक कंटिन्यूअस एक्शन डिनोट करना हो तो उसके लिए हम प्रेजेंट पार्टिसिपल लगाते हैं, मीन्स आईएनजी लगाते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखें सेंटेंस को, तो ये कह रहा है एक तरफ तो क्या है, जारी किया नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन जारी करते हुए इसने एक यहाँ पे आइडेंटिफाई भी किया, तो ये काम जारी है, कंटिन्यूअस है और साथ में हो रहा है, इसलिए आईएनजी आ रहा है, ठीक है। और भारत को कहा कि पॉइंट ऑफ ओरिजिन, भारत से ही ये चावल पैदा होता है। फिर अलर्ट भी दिया, क्योंकि एंड से पहले आइडेंटिफाइंग है तो एंड के बाद में अलर्टिंग है, दोनों तरफ चीजें सेम आएंगी। इन देशों को चेतावनी दी कि ये मतलब इन देशों को अलर्ट करते हुए, ये अलर्ट करते हुए कि ये जो देश हैं, इनको अलर्ट नहीं किया, ये अलर्ट देते हुए कि ये जो देश हैं ये सारे पॉसिबल डेस्टिनेशन हैं, क्योंकि यहाँ इस आटे से बनने वाले जो पदार्थ हैं वो इन देशों में पहुंचते हैं, ये बताया, ठीक है। कुछ खास बातें हैं, द का प्रयोग है देशों के नाम के पहले, क्योंकि यहां पे यूनाइटेड शब्द दे रखा है, ठीक है। तो जहां भी यूनाइटेड शब्द का प्रयोग हो वहां पे द का प्रयोग करेंगे। नीदरलैंड्स से पहले द है, ये भी ध्यान रखिएगा, नीदरलैंड्स से पहले द है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे देखिए, सो इन अगस्त, इसलिए अगस्त के मंथ में द अमेरिकन फूड प्रोडक्ट्स कंपनी मार्स, अमेरिका की जो फूड प्रोडक्ट्स कंपनी है, मार्स नाम की कंपनी है, फियरिंग जीएम कंटेमिनेशन, देखो कंटेमिनेशन वैसे पॉल्यूशन के अर्थ में आता है, संदूषण बोलते हैं इसको हिंदी में,
कंटेमिनेशन का मतलब मिलावट करना कह दीजिए, किसी भी चीज़ में ऐसे पदार्थों की उपस्थिति जो कि आप कह सकते हो कि अनवांटेड है या पॉइजनस है, डेंजरस है, जहरीला या खतरनाक पदार्थ है, उसकी उपस्थिति जो होती है उसको कंटेमिनेट बोलते हैं और प्रोसेस जो है वो कंटेमिनेशन, हिंदी में संदूषण बोलते हैं। तो अगस्त के महीने में अमेरिकन फूड प्रोडक्ट्स कंपनी मार्स जो है फियरिंग, ये डर था इसको कि जीएम कंटेमिनेशन, इसको डर था कि जीएम कंटेमिनेशन हुआ है, जेनेटिकली मॉडिफाइड कोई चीज़ है, उसको मतलब जीन में परिवर्तन करके चीज़ों को मॉडिफाई किया गया है। अनाउंस्ड, इस कंपनी ने अनाउंस किया, ये इसकी वर्ब है। दैट कंजंक्शन है कि इट वॉज रिकॉलिंग 4 ऑफ इट्स प्रोडक्ट लाइन्स ऑफ क्रिस्पी M&M। अब ये क्रिस्पी M&M प्रोडक्ट लाइन का मतलब क्या है? जैसे मैं एग्जांपल दूं, जैसे अमूल है, अमूल की प्रोडक्ट लाइन क्या है कि ये छाछ, बटर है ना, या फिर आप कह दीजिए घी, दूध, ये सारी प्रोडक्ट लाइन है। एक प्रकार की, एक कैटेगरी के पदार्थ ये सेल करता है अमूल, एक कैटेगरी के तहत, उसको प्रोडक्ट लाइन बोलते हैं। तो क्रिस्पी M&M के तहत जो प्रोडक्ट्स ये बेच रहा है ना, उसके 4 प्रोडक्ट्स को ये रिकॉल कर रहा है। रिकॉल का मतलब वापस मंगवाना। जो प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च कर दिए, लेकिन कई बार ये पता लगता है कि वो प्रोडक्ट जो है वो गुणवत्ता की कसौटी पर खरा नहीं उतर रहा है, तो इसको वापस मंगवा लेते हैं, तो उसको रिकॉल करना बोलेंगे। तो इसको कहें तो ये जो अगस्त के महीने में, अगस्त फिर से देखिए मंथ का नेम है, इस कारण से इन आ रहा है। ये जो है एक कंपनी का नाम है, सब्जेक्ट है। अब यहाँ पे ये थोड़ी सी बात बीच में इसने ऐड कर दी, बाकी सीधा आप जोड़ेंगे तो मार्स की वर्ब है वो अनाउंस्ड है। तो इस कंपनी ने अनाउंस किया, घोषणा करी, और ये फियरिंग जीएम कंटेमिनेशन दे रखा है, तो इसका डर इसको था कि जीएम कंटेमिनेशन हुआ है। तो इस चीज से डरते हुए अनाउंस किया। क्या अनाउंस किया? कि ये कंजंक्शन है कि भाई ये रिकॉल कर रहा है अपनी प्रोडक्ट लाइन को। प्रोडक्ट लाइन में जो 4 प्रोडक्ट्स हैं उसको रिकॉल कर रहा है, और वो 4 प्रोडक्ट्स इसके तहत ये बेचा जा रहा था। ठीक है, मार्स कंपनी की इस कैटेगरी के तहत 4 जो प्रोडक्ट बेचे जा रहे हैं उसमें से 4 को रिकॉल कर रहा है। कारण इसका ये था कि इसको डर था कि जीएम कंटेमिनेशन इसमें हुआ है। ठीक है, आगे देखेंगे। आगे देखिए, द जीएम राइस दैट इज टैग्ड एज ऑर्गेनिक राइस। अब जीएम राइस, जीएम फ्री राइस। अब कई बार क्या होता है, प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट पे ये ठप्पा लगता है कि जीएम फ्री है, मतलब जेनेटिकली मॉडिफाइड नहीं है, ऑर्गेनिक तरीके से ग्रो किया गया है, प्राकृतिक तरीके ही यूज किए गए हैं, कृत्रिम तरीके यूज नहीं किए गए हैं, जीन में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। इसको, ये जो राइस है, इसको ऐसे टैग किया जाता है कि ऑर्गेनिक राइस है। ठीक है, प्राकृतिक तरीकों से ही ग्रो किया गया है। इज अमंग इंडियाज हाई वैल्यू एक्सपोर्ट्स। ये भारत के जो हाई वैल्यू के एक्सपोर्ट्स होते हैं, जहां से भारत को काफी अच्छा पैसा मिलता है, काफी अच्छा मुनाफा होता है, उनमें से एक है ये। उनमें आता है वर्थ मतलब इतने मूल्य का है। कितना मूल्य है? 63,000 करोड़ एनुअली। वार्षिक रूप से भारत इतना निर्यात करता है, 63,000 करोड़ का। ठीक है, तो ये बात इसने मेंशन इसलिए करी क्योंकि थोड़ा बताएगा ये कि कितना गंभीर मुद्दा है, इतना पैसा भारत को मिलता है। अगर ये प्रश्न उठता है कि जेनेटिकली मॉडिफाइड है तो फिर भारत का प्रोडक्ट को खरीदेगा नहीं, तो भारत को अंततः फाइनेंशियल नुकसान होने की संभावना है, इसलिए लेखक ने ये बात ऐड कर दी है। तो जीएम फ्री राइस, दैट जो रिलेटिव प्रोनाउन है वो इस राइस के लिए है। ठीक है, फिर इसकी वर्ब इज आ गई। फिर यहां पे जो जीएम फ्री राइस है, इसकी वर्ब यहां पे इज है। तो वो राइस जीएम फ्री राइस मतलब जीएम से मुक्त राइस, ठीक है, जेनेटिकली मॉडिफाइड जो राइस नहीं है, जिसको कि टैग किया जाता है, जिस पे ठप्पा लगाया जाता है ऑर्गेनिक राइस का, ये भारत के जो हाई वैल्यू एक्सपोर्ट्स है उसमें से है, जिसका मूल्य वार्षिक रूप से 63,000 करोड़ रुपए का होता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका सेकंड स्लाइड में। अब आ जाइए नेक्स्ट वन में। इंडिया डज नॉट परमिट द कमर्शियल कल्टीवेशन। कल्टीवेशन का मतलब खेती है। ठीक है, भारत परमिट नहीं करता, अलाउ नहीं करता किस चीज का? कमर्शियल कल्टीवेशन ऑफ जीएम राइस। कि जो जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस है उसका कमर्शियल कल्टीवेशन अलाउ नहीं करता। मतलब कि भाई बेचेंगे नहीं, अगर हम राइस इसको पैदा भी करेंगे तो हम इसको बेचेंगे नहीं। बट रिसर्च ग्रुप्स आर टेस्टिंग। लेकिन भारत में कुछ रिसर्च ग्रुप्स हैं, कुछ ऐसे ग्रुप्स हैं जो रिसर्च कर रहे हैं, वो टेस्ट कर रहे हैं वेराइटीज को, ऐसे राइस की, इन ट्रायल प्लॉट्स। और परीक्षण के लिए उन्होंने कुछ प्लॉट्स, जमीन का छोटा टुकड़ा होता है, प्लॉट है, तो कुछ प्लॉट्स में छोटे छोटे पार्ट्स के अंदर ये इसका टेस्टिंग जरूर चल रही है। ये सेंटेंस पूरा हुआ। इस सेंटेंस में इंडिया की वर्ब डज नॉट परमिट है, डज हेल्पिंग वर्ब है, नॉट एडवर्ब ऑफ निगेशन है, परमिट मैन वर्ब है। द कमर्शियल कल्टीवेशन में द डिटर्मिनर है, कमर्शियल एडजेक्टिव है, कल्टीवेशन नाउन है। TION एंडिंग वर्ड्स जो होते हैं वो एडजेक्टिव्स होते हैं, नाउन होते हैं। कल्टीवेशन का खेती है।
तो भारत जीएम राइस के कमर्शियल कल्टीवेशन को परमिट नहीं करता है, लेकिन रिसर्च ग्रुप सब्जेक्ट है इसकी, वर्ब आर टेस्टिंग है। रिसर्च ग्रुप्स जो है वो ऐसे राइस की, अब सच के बाद में देखो नाउन दे रखा है तो हमने ये पढ़ा हुआ है कि उससे पहले आर्टिकल आएगा, लेकिन राइस चूंकि काउंटेबल नाउन नहीं है इसलिए आर्टिकल लगा नहीं है। अब ये ऐसा राइस कौन सा राइस? जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस, जीएम राइस। तो ऐसे राइस की जो वेराइटीज है उसको टेस्ट कर रहे हैं रिसर्च ग्रुप्स। कहां पर? ट्रायल प्लॉट्स में। ट्रायल मतलब परीक्षण होता है, प्लॉट्स जमीन का टुकड़ा होता है। सो द सस्पिशन इज दैट, इसलिए संदेह ये है कि दैट राइस फ्रॉम सम ऑफ दीज टेस्ट प्लॉट्स, कि इन टेस्ट प्लॉट्स में से कुछ राइस जो है वो हो सकता है, मैं संभावना बता रहा है कि हो सकता है कि वो लीक हो गया हो, ठीक है, इनटू द एक्सपोर्टेड प्रोडक्ट, और कहां चला गया हो लीक होके? वो प्रोडक्ट जो एक्सपोर्ट किया गया है उसमें चला गया हो। सस्पिशन नाउन है, दे लग रखा है, इज इसकी वर्ब है, दैट कंजंक्शन है, राइस सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब में है, लीक्ड है। तो ऐसा संदेह है, ऐसा डाउट है कि इस प्रकार का जो राइस है इस इन टेस्ट प्लॉट्स में, दीज यहां डेमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, दीज के बाद प्लूरल नाउन लगता है तो प्लॉट्स आ रहा है। तो ऐसी जो टेस्ट प्लॉट्स हैं उनमें से कुछ राइस जो है वो हो सकता है कि लीक हो गया, और लीक होकर कहां चला गया हो? उस प्रोडक्ट में जो एक्सपोर्ट किया गया है। प्रोडक्ट यहां पे नाउन होगा, एक्सपोर्टेड यहां पे एडजेक्टिव होगा और पास्ट पार्टिसिपल होगा, ठीक है। द इंडियन गवर्नमेंट हैज डिनाइड दिस पॉसिबिलिटी, भारत ने इस प्रकार की संभावना से इनकार कर दिया। एक संभावना जताई कि हो सकता है कि तुम लोग परीक्षण जो कर रहे हो वहां से चावल चला गया हो, ठीक है, लेकिन भारत सरकार ने मना कर दिया है कि भाई ऐसी तो कोई संभावना नहीं है, विद अ कॉमर्स मिनिस्ट्री स्पोक्स पर्सन। और कैसे मना किया है? कि कॉमर्स मिनिस्ट्री जो वाणिज्य मंत्रालय है उसका एक प्रवक्ता है, स्पोक्स पर्सन प्रवक्ता, एलेज का मतलब होता है क्लेम करना। इस प्रवक्ता ने दावा किया है, ये नोट कर लो, क्लेम होता है। इसने दावा किया है कि द कंटेमिनेशन में हैव हैपेंड, संदूषण, कंटेमिनेशन का मतलब क्या होता है? संदूषण मतलब मिलावट करना या फिर कोई डेंजरस सब्सटेंस या फिर कोई अनवांटेड सब्सटेंस को मिला देना। तो ये जो प्रोसेस है ना, मे हैव हैपेंड हो सकता है हो गई हो इन यूरोप में, टू कट कॉस्ट, किस लिए? ताकि कीमत कम आए, ठीक है, इसलिए शायद यूरोपियन कंट्रीज में किसी ने कर दिया, हमने तो ऐसा नहीं किया। ये सेंटेंस पूरा। द इंडियन गवर्नमेंट सब्जेक्ट हैज डिनाइड, इसकी वर्ब, हैज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, दिस डेमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव पॉसिबिलिटी नाउन, दिस के साथ नाउन सिंगुलर आएगी, विद अ कॉमर्स मिनिस्ट्री स्पोक्स पर्सन एलेजिंग। तो इस चीज के साथ, अब चूंकि विद लग गया तो आगे आईएनजी लग गया, प्रिपरेशन में मैंने आईएनजी लेता ही है। तो भारत सरकार ने इस संभावना से क्या कर दिया है? इनकार कर दिया है, ठीक है। और इसमें इनकार कैसे किया है? कि कॉमर्स मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन ने एलेज किया है, दावा किया है कि दैट कंजंक्शन हो गया, कि कंटेमिनेशन हो गया होता, मतलब हो सकता है कि हो गया हो, यूरोप में हुआ होगा, किस लिए? कोस्ट कट करने के लिए। हाउएवर, हालांकि, एडवर्सेटिव कंजंक्शन है, विरोधाभासी कंजंक्शन है। इंडिया हैज इंडिकेटेड, भारत ने संकेत दिया है। दैट कंजंक्शन हो गया कि इट विल कमीशन इन्वेस्टिगेशन, कि भारत जो है एक यहां पे इन्वेस्टिगेशन करवाएगा। कमीशन करने का मतलब हो गया कि भारत यहां पे क्या एक आयोग बैठाएगा इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, इन्वॉल्विंग इट साइंटिफिक बॉडीज, और उस जो इन्वेस्टिगेशन कराएगा ना उसमें शामिल करेगा भारत अपने साइंटिफिक बॉडीज को, जो भी वैज्ञानिक निकाय या संगठन है उनको शामिल करेगा। इंडिया की वर्ब हैज इंडिकेटेड है, दैट कंजंक्शन है, इट है वो भारत के लिए प्रोनाउन आ गया, विल कमीशन इट की वर्ब है, एन इन्वेस्टिगेशन नाउन है इसलिए देखो ये आप काउंट कर सकते हो इन्वेस्टिगेशन, इसलिए यहाँ पे एन का प्रयोग है वाउल साउंड को देखते हुए, ठीक है। इट्स पजेसिव एडजेक्टिव है, और पजेसिव एडजेक्टिव नाउन लेता है तो बॉडीज यहाँ पे नाउन है, साइंटिफिक इसका एडजेक्टिव है। इंडियाज हिस्ट्री ऑफ क्रॉप मॉडिफिकेशन, भारत का जो इतिहास है किसका? क्रॉप मॉडिफिकेशन का, मतलब भारत जो क्रॉप में मॉडिफिकेशन करता आया है, भारत जो क्रॉप के अंदर थोड़ा बहुत क्या कह सकते हो सुधार करता आया है ना। तो भारत का जो इतिहास रहा है यूजिंग जीएम, क्या यूज करते हुए? जीएम, जेनेटिकली मॉडिफाइड जो टेक्निक होती है उसका यूज करते हुए, इज वन ऑफ टेस्ट प्लांट्स, ये टेस्ट प्लांट्स में से एक है। फाइंडिंग देयर वे, जो फाइंडिंग मतलब खोजते हुए, देयर वे अपना रास्ता, कहां तक? कमर्शियल कल्टीवर्स तक। अब कल्टीवेटर अलग होता है, कल्टीवर अलग होता है। कल्टीवेटर तो खेती करने वाला, किसान को बोलते हैं, कोई भी अनाज उगाने वाला, कोई भी फसल ग्रो करने वाला। कल्टीवर जो होता है वो एक प्रकार की विशिष्ट प्रजाति होती है पौधे की,
जिसके अंदर मनवांछित कोई गुण है उसमें आपने ला दिए हों, गुणसूत्र में चेंज करके, जीन में चेंज करके, उसको कल्टीवर्स बोलते हैं। बिफोर दे वर फॉर्मली क्लियर्ड, किससे पहले? फॉर्मली क्लियरेंस मिलने से पहले। क्लियर मतलब क्लियरेंस मिलना, स्वीकृति मिलना, फॉर्मली मतलब औपचारिक रूप से। वर क्लियर दे रखा है तो पैसिव वॉइस है, तो इसका मतलब क्या हुआ फिर समझिए। ये एक सेंटेंस हुआ। इंडियाज हिस्ट्री, इसकी वर्ब इज है। तो भारत का जो इतिहास है क्रॉप मॉडिफिकेशन का, जीएम यूज करते हुए, यूजिंग यहां प्रेजेंट पार्टिसिपल है, तो जीएम टेक्नोलॉजी का यूज करते हुए क्रॉप मॉडिफिकेशन का जो भारत का इतिहास है वो टेस्ट प्लांट्स में से एक है। ठीक है, मतलब टेस्ट प्लांटिंग मतलब भारत ने टेस्ट जरूर किए, ट्रायल जरूर किए इस पे, और ये अपना रास्ता खोज रहा है टू कमर्शियल कल्टीवर्स। कहां तक कि भाई इनको फॉर्मल तरीके से क्लियरेंस मिले उससे पहले ये कमर्शियल कल्टीवर्स तक जाना चाहता है। कहने का मतलब ये बाजार में बिक्री के लिए उपलब्ध हो जाए क्लियरेंस से पहले, ऐसा कुछ कहना चाह रहा है। भारत का इतिहास क्रॉप मॉडिफिकेशन का जीएम को यूज करते हुए वो टेस्ट प्लांट्स में से एक है, और टेस्ट प्लांट्स जो हैं वो अपना वे फाइंड कर रहे हैं। कहाँ तक का वे फाइंड? कमर्शियल कल्टीवर्स का, कि वो फसल पैदा करें जो कि कमर्शियल तरीके से सेल आउट की जा सके। किससे पहले? फॉर्मली क्लियरेंस मिलने से पहले। ठीक है, अब देखिए 10 इस प्रकार से ये आपका एक कंजंक्शन है, और इलेटिव कंजंक्शन में कहूंगा क्योंकि परिणाम बताता है, पूरी चीजें सिद्ध करता है। 10 इस प्रकार से बीटी कॉटन। अब ये बीटी भी जेनेटिकली मॉडिफाइड ही है, वैसे इसकी फुल फॉर्म होती है, बी का मतलब बैसिलस है, और ट्रांसजियंस इसका कुछ टी का और देख लेना आप, थेरोनजियंसिस ऐसा कुछ होता है। तो बी का बैसिलस और थेरोनजियंसिस ये भी जेनेटिकली मॉडिफाइड है। तो बीटी कॉटन है ना, कॉटन फसल का नाम है। वॉज वाइडली प्रेवेलेंट, प्रेवेलेंट का मतलब है कॉमन, जनरल, सामान्य। ठीक है, प्रेवेलेंट एडजेक्टिव है। तो इस प्रकार से बीटी कॉटन जो है वो वाइडली, बड़े स्तर पर कॉमन थी इन फार्मर फील्ड्स, किस में? खेतों में। बिफोर बीइंग क्लियर्ड, किससे पहले? क्लियरेंस मिलने से पहले। ये ऊपर वाली बात को यहां पे लिंक करके बता रहा है। और इसी कारण से इस प्रकार से बीटी कॉटन जो थी वो खेतों में मिल जाया करती थी, इसको क्लियरेंस नहीं मिला था और उससे पहले ही खेतों में इसकी खेती शुरू हो गई थी। वही बात बताइए कि भारत का ऐसा इतिहास रहा है, क्लियरेंस मिला नहीं, उससे पहले ही कमर्शियल कल्टीवर्स तक जाना चाहते हैं ये, मतलब उसको बेचना शुरू कर देते हैं, ये कहना चाह रहा है। दो यद्यपि दे हैव नॉट बीन क्लियर्ड, यद्यपि उनको क्लियरेंस नहीं मिला है। दे किसके लिए आ रहा है? इन फसलों के लिए आ रहा है जो बीटी फसल है, जेनेटिकली मॉडिफाइड फसल है, यद्यपि इनको अभी तक क्या क्लियरेंस नहीं मिला है। बीटी ब्रिंजल एंड हाइबरसाइड टॉलरेंट कॉटन वेराइटीज, ये दे इनके लिए आ रहा है। फिर भी जो बीटी ब्रिंजल और हर्बिसाइड, हर्बिसाइड मतलब कई बार क्या होता है, पौधे किसी गलत स्थान पे उगा दिए जाते हैं, फिर उन पौधों को मतलब नष्ट करने के लिए हर्बिसाइड, साइड जहां होता है ये मारने के लिए यूज करते हैं, साइड नाशक, इसीलिए हर्बिसाइड का प्रयोग करके उसको पौधे को वहां से हटाया जाता है। ठीक है, टॉलरेंट का मतलब हो गया उसको सहन करने वाला, उसको रेसिस्ट करने वाला, इसको आप हर्बिसाइड रेसिस्टेंट भी कह सकते हो। ठीक है, कि जिस पर हर्बिसाइड का प्रभाव पड़े ही नहीं। फिर भी बीटी ब्रिंजल और हर्बिसाइड टॉलरेंट कॉटन वेराइटीज जो है टू हैव बीन डिटेक्टेड इन फार्मर फील्ड्स, फिर भी इनको डिटेक्ट किया गया, डिटेक्ट मतलब पता लगाना, आइडेंटिफाई करना, इन चीजों का पता लगा है कि खेतों के अंदर ये फसलें मिलती हैं। दो के साथ में, दो जो होता है वो एडवर्सेटिव कंजंक्शन होता है। दो अगर सेंटेंस में यूज हुआ है तो आप या तो कॉमा लगा सकते हो, या यट लगा सकते हो, या फिर स्टिल लगा सकते हो। तो यहां देखो कॉमा का प्रयोग है। ठीक है, तो यद्यपि इनको क्लियरेंस नहीं दिया गया है, क्लियर नहीं किया गया है, फिर भी बीटी ब्रिंजल और हर्बिसाइड टॉलरेंट कॉटन वेराइटीज जो है, एक तरफ तो है बीटी ब्रिंजल जो बैसिलस मैंने बताया आपको, और दूसरी तरफ क्या है? हर्बिसाइड टॉलरेंट कॉटन वेराइटीज है। ये हो गया वनस्पति नाशक, टॉलरेंट मतलब ऐसी वैरायटीज जो कि इसको भी सहन कर जाएगी, इसको भी रेसिस्ट कर जाएगी, प्रभाव नहीं पड़ेगा इसका। तो ये वैरायटीज भी है, उनको डिटेक्ट किया गया है फार्मर फील्ड्स में। टू का प्रयोग हम उस शब्द के ठीक बाद में करते हैं जिस पर आपको इंफेसिस डालना हो, जोर डालना हो, तो ये इसके बाद में दे रखा है। दो, द जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमिटी, अप्रेजल वैसे मूल्यांकन होता है, यद्यपि जो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमिटी है वो समिति
जो जेनेटिक इंजीनियरिंग के इवेल्युएशन का काम करती है, इज द एपेक्स रेगुलेटर, ये सबसे ऊपर, एपेक्स मतलब टॉप, रेगुलेटर मतलब नियामक। कोई भी नियंत्रक होता है, जैसे बैंकिंग का रेगुलेटर आरबीआई है, बीमा कंपनी का रेगुलेटर IRDA IRDAI है, ठीक है। इसी प्रकार से बाजार के अंदर कुछ जो वाणिज्यिक संस्थाएं होती हैं उसका रेगुलेटर सेबी है। तो वैसे ही यहाँ पे जीएम क्रॉप्स को निगरान रखने के लिए एक संस्था बना रखी है, उसका नाम ये है जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी। तो यद्यपि ये जो कमेटी है ना, ये एपेक्स रेगुलेटर है जीएम क्रॉप्स की, तो जीएम क्रॉप्स पर यही निगरानी रखती है। इट इज मैंडेटेड, मैंडेट मतलब होता है ऑर्डर टू डू समथिंग, ऑर्डर समवन टू डू समथिंग, आदेश देना। तो ये इस बात का ऑर्डर दिया गया है, इस बात को निर्देशित किया गया है, इंस्ट्रक्ट करना भी कह सकते हो, कि जो ट्रायल्स है जीएम क्रॉप्स का, वो ट्रायल ऑब्टेन करे परमिशन फ्रॉम स्टेट्स। तो हालांकि कह रहा है कि यद्यपि, अब देखो विरोधाभासी वाक्यों को बताने के लिए ही तो दो और ऑल्दो का प्रयोग होता है। तो एक तरफ हमने कहा कि हालांकि ये जो कमिटी है यही रेगुलेटर है जीएम क्रॉप्स का, इसका मतलब अनुमति इससे मिलनी चाहिए। फिर भी इस बात का निर्देश दिया गया है, इस बात का ऑर्डर दिया गया है कि जो जीएम क्रॉप्स का ट्रायल जो भी होता है, जीएम क्रॉप के ट्रायल अगर आप करते हो तो उसके लिए आपको स्टेट से परमिशन प्राप्त करनी है। ऑब्टेन का मतलब गेट है, ठीक है। तो ये जो सब्जेक्ट है इसकी वर्ब तो इज है, फिर इट सब्जेक्ट है उसकी वर्ब इज है, इज मैंडेटेड है ये पैसिव वॉइस है, दैट यहाँ पे कंजंक्शन है, ट्रायल्स इस सेंटेंस इस नए क्लोज का नाउन है, मतलब सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब फिर ऑब्टेन है, ठीक है। बिकॉज ऑफ द क्लोज कनेक्शंस बिटवीन फार्मर्स एंड स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज, बिकॉज ऑफ मतलब इस कारण से, किस कारण से, कि नजदीकी संबंध है किस किस का, किसानों और स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज का। राज्य में जो भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज हैं और किसान हैं उनके बीच में क्लोज कनेक्शन है, नजदीकी संबंध है, इसके चलते विच आर कंटिन्यूअसली टेस्टिंग न्यू वेराइटीज। अब विच किसके लिए आ रहा है, इन एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज के लिए आ रहा है। ये क्या कर रही हैं, ये यूनिवर्सिटीज हैं वो कंटिन्यूअसली टेस्ट कर रही हैं न्यू वैरायटीज को, ये विच फार्मर्स के लिए भी है। तो ये जो किसान हैं और यूनिवर्सिटीज जो हैं वो लगातार टेस्ट कर रही हैं नई वैरायटीज को, किसकी, क्रॉप्स की। और क्या करते हुए, एम्प्लॉय करते हैं, मतलब यूज करते हुए। एम्प्लॉय वैसे रोजगार देना भी होता है, जैसे कि मैंने कहा कि कॉन्टेक्स्ट देख के पता लगाया करो कि कौन सा मीनिंग है। तो क्या यूज करते हुए, सभी प्रकार के साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स को, वैज्ञानिक प्रयोगों को, रेंजिंग फ्रॉम मतलब यहां से यहां तक, स्तर बताएगा कहां से कहां तक, इंट्रोड्यूसिंग ट्रांसजीन्स टू अदर नॉन ट्रांसजेनिक मॉडिफिकेशन। ट्रांसजीन का मतलब क्या होता है, एक पौधे के जीन को दूसरे में ले आना, यह ट्रांसजीन है। नॉन ट्रांसजेनिक का मतलब क्या है, बिना जीन का परिवर्तन करे, ठीक है। तो कहां से कहां तक, इंट्रोड्यूस कर मतलब यहां से यहां तक। तो देखो शुरुआत यहां से है, एंड यहां पे है, ठीक है। शुरुआत जहां होती है वहां पे फ्रॉम, एंड जहां होता है वहां पे टू। तो ट्रांसजीन को इंट्रोड्यूस करने से लेकर अन्य जो नॉन ट्रांसजेनिक मॉडिफिकेशन है वहां तक के मेथड्स, एंड द चैलेंजेस ऑफ इंश्योरिंग, और जो चुनौतियां हैं इंश्योर करने में, इंश्योर का मतलब सुनिश्चित करना है, मैंने बताया भी था। 3 वर्ड्स याद रखेंगे, एक अश्योर होता है, एक इंश्योर होता है, और एक इंश्योर ये वाला होता है। अश्योर का आश्वस्त करना है, इंश्योर का बीमा करना है, इस इंश्योर का मतलब सुनिश्चित करना है, ठीक है। क्या सुनिश्चित करना है कि ट्रायल प्लॉट्स आर स्ट्रिक्टली सेग्रीगेटेड, कि जहां पर ट्रायल आप कर रहे हो ना, जिस जमीन पे जिस भूखंड पे आप ट्रायल कर रहे हो, उनको स्ट्रिक्टली सेग्रीगेट किया जाए, उनको बिल्कुल अलग किया जाए। सेग्रीगेट क्या होता है, सेपरेट करना, आइसोलेट करना, सेपरेट कह सकते हो, आइसोलेट कह सकते हो। उनको बिल्कुल अलग रखा जाए, किससे, खेतों से। देयर इज अ पॉसिबिलिटी, एक संभावना बनती है, पॉसिबिलिटी की वर्ब इज है क्योंकि देयर से स्टार्ट है, दैट की सीड्स में ट्रांसफर विद इन प्लॉट्स, कि बीज जो है वो एक से दूसरी जगह चले जाए, ट्रांसफर हो जाए। इस संभावना को देखते हुए इन प्लॉट्स को स्ट्रिक्टली अलग रखा जाए फार्म से। फिर समझिए कह रहा है कि भाई इन क्लोज कनेक्शन है इन दोनों के बीच में, किसानों और एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज के बीच में। ये क्या कर रहे हैं, ये लगातार टेस्ट कर रहे हैं न्यू वेराइटीज को, क्रॉप्स की। क्या करते हुए, सभी प्रकार के साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स करते हुए। एक्सपेरिमेंट्स कौन से कर रहे हैं, ये ट्रांसजीन्स को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, कहां से, मतलब यहां से लेकर, और दूसरा नॉन ट्रांसजेनिक जो मॉडिफिकेशन मेथड्स हैं उनका भी यूज कर रहे हैं, ठीक है। और चैलेंजेस हैं इनके सामने इंश्योर करने के, क्या इंश्योर करने के, क्या सुनिश्चित करने के कि जो ट्रायल प्लॉट्स हैं उनको बिल्कुल अलग रखा जाए फार्म्स से, ठीक है। क्योंकि संभावना बनती है यहाँ पे कि अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो जो बीज है वो ट्रांसफर हो सकते हैं प्लॉट्स के भीतर ही।
विच रिलेटिव प्रोनाउन है वो पहले वाले के लिए आ रहा है, तो आर फिर इसका वर्ब हो जाएगी। यहाँ पे देखोगे ट्रायल प्लॉट सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब आर सेग्रीगेटेड है, पैसिव स्ट्रिक्टली एडवर्ब है। फिर यहाँ पे पॉसिबिलिटी सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब इज है। ये उल्टा इसलिए होगा कि देयर से स्टार्ट है, और देयर से स्टार्ट करोगे तो इन्वर्जन लगेगा। बिकॉज मैनी इंडियन फार्मर्स आर डिपेंडेंट ऑन, डिपेंड ऑन का मतलब निर्भर होना होता है। तो चूंकि बहुत सारे किसान हैं जो निर्भर हैं यूरोपियन इंपोर्ट्स पर, यूरोप के आयात पर, मतलब यूरोपियन कंट्रीज हमारे देश में जो फसल हम ग्रो कर रहे हैं उसको खरीदती है, इस पर डिपेंड करते हैं बहुत सारे किसान। द सेंटर मस्ट रश, तो सेंटर जो है उसको निश्चित रूप से जल्दी करना चाहिए। मस्ट है वो ऑब्लिगेशन के लिए आता है, अनिवार्यता के लिए आता है। रश का मतलब जल्दी करना। टू एश्यूज, एश्यूज क्या होता है? एश्यूज का मतलब काम करना, शांत करना। काम करना कह सकते हो, मॉलिफाई कह सकते हो। मॉलिफाई काम मतलब शांत करना, काम कह दीजिए, मॉलिफाई कह दीजिए, आप इसके प्लेकेट भी कह सकते हो, ठीक है, शांत करना। तो सेंटर को बहुत जल्दीबाजी करनी चाहिए किस चीज में? एश्यूज करने के लिए इंपोर्टर्स को भी। इंपोर्टर्स में गुस्सा है, जो आयात कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि हमने जो चीज मंगवाई वो हमने दी नहीं, तो इसमें गुस्सा जो है उसको पैसिफाई करने के लिए इनको प्रयास करना चाहिए। दैट की इंडियाज प्रोड्यूस इज कंप्लाइंट विद, और शांत कैसे करे? और ये बता के करे कि भारत का जो उत्पाद है, भारत का जो प्रोडक्ट है बिल्कुल कंप्लाइंट विद है। कंप्लाइंट मतलब आज्ञा का पालन करने वाला जो होता है वो कंप्लाइंट होता है, ठीक है। तो भारत ने पूरी तरीके से पालन किया है ट्रेड डिमांड्स का। व्यापारिक जो भी मांग होती है उसके जो कानून कायदे हैं वो हमने पूरी तरीके से फॉलो किए हैं। हमने कोई जेनेटिकली मॉडिफाइड तुम्हें क्रॉप नहीं भेजी थी, ये तुम्हारा केवल डाउट है, ठीक है। तो बिकॉज यहाँ कंजंक्शन है, बिकॉज ऑफ होता है वो प्रेपोजिशन होता है, बिकॉज होता है वो कंजंक्शन होता है। तो कंजंक्शन के बाद एक क्लोज स्टार्ट होता है, तो यहाँ पे एक क्लोज मान लीजिए। क्योंकि बहुत सारे भारतीय फार्मर्स हैं, मैनी के साथ में नाउन प्लूरल आता है, मैनी काउंटेबल नाउन के लिए आता है। बहुत सारे भारतीय किसान हैं वो डिपेंडेंट है किस पर? यूरोपियन इंपोर्ट्स पर, ठीक है। तो इसके चलते केंद्र सरकार को जरूर से जरूर शांत करना चाहिए इंपोर्टर्स को, ये कहकर कि भारत के जो प्रोड्यूस है वो कंप्लायंट है ट्रेड डिमांड्स के साथ, ठीक है। द फ्रैक्शियस हिस्ट्री, फ्रैक्शियस का मतलब होता है, फ्रैक्शियस का मतलब कर सकते हो क्वेरलसम कह सकते हो, या फिर इरिटेबल कह सकते हो, या फिर अनरूली कह सकते हो। मतलब बेलगाम, उद्दंड या चिड़चिड़ा या झगड़ालू, इसको फ्रैक्शियस। तो यहाँ पे विवादास्पद मान लो आप, है ना, क्योंकि इतिहास जो है वो क्वेरलसम नहीं होगा, इरिटेबल नहीं होगा, या विवादास्पद मान लो। तो भारत का जो इतिहास रहा है जीएम क्रॉप्स का विवादास्पद, डिस्प्यूटेबल जो इतिहास रहा है इन इंडिया मीन्स, मतलब भारत के अंदर जीएम क्रॉप्स का जो इतिहास रहा है, इसका अर्थ ये है दैट पैशंस ऑफन रूल ओवर रीजन, कि जो पैशन है, पैशन मतलब जुनून जो है, वो हमेशा रूल और मतलब हावी हो जाता है, रीजन मतलब कारण पर, ऑन क्वेश्चंस, और कारण किसके? क्वेश्चंस को लेकर। क्वेश्चन किसके? सेफ्टी के, सुरक्षा के, जीएम क्रॉप्स की। तो भारत में जो फ्रैक्शियस हिस्ट्री रही है, एक विवादास्पद जो इतिहास रहा है जीएम क्रॉप्स का, इसका अर्थ ये है, तो हिस्ट्री की वर्ब मीन्स है, दैट कंजंक्शन है, कि पैशंस जो होते हैं वो अक्सर रूल ओवर करते हैं, अक्सर हावी हो जाते हैं रीजन पर। और रीजन किसका? कि जो प्रश्न उठते हैं कि जीएम क्रॉप्स की सेफ्टी को लेकर, कि जीएम क्रॉप्स वास्तव में सुरक्षित है क्या, क्या इसका उपभोग हो सकता है क्या। तो इस प्रकार के जो रीजन होने चाहिए, रीजन देने के बजाय आप पैशंस, मतलब चूंकि आप नए नए खोज कर रहे हो, नए नए प्रयास, नए रिसर्च कर रहे हो ताकि आप उच्च गुणवत्ता युक्त फसल पैदा कर सकें, तो ये जो पैशन आपका है वो उस पर हावी हो जाता है। एंड सो इंडिया मस्ट ऑल्सो मूव, इसलिए भारत को भी मूव करना ही चाहिए, करना ही पड़ेगा, सुनिश्चित करने के लिए क्या? कि रिसर्च इनटू ऑल अप्रोचेज। किसमें? कि जो रिसर्च है सारी अप्रोचेज में, अप्रोच कौन सी? चाहे वो जेनेटिकली मॉडिफाइड हो या नॉन जेनेटिकली मॉडिफाइड हो, चाहे जीन को ट्रांसफर करके फसल पैदा करें या बिना जीन के ट्रांसफर के फसल पैदा करें, ये जो रिसर्च है वो शुड नॉट बिकम, ये रिसर्च की वर्ब है, शुड नॉट बिकम अ कैजुअलिटी। ये रिसर्च कहीं ऐसा ना हो कि कैजुअलिटी बन जाए, कैजुअलिटी दुर्घटना को बोलते हैं। इन दिस मैटर, इस मामले में, ऑफ एक्सपोर्ट क्वालिटी कंप्लायंस, ठीक है। मामला क्या है? एक्सपोर्ट क्वालिटी कंप्लायंस का है, ठीक है। कि क्वालिटी, एक्सपोर्ट क्वालिटी मतलब जो निर्यात आप करते हो उसमें क्वालिटी कंप्लायंस का ध्यान रखना। कंप्लायंस मतलब आज्ञा का पालन करना है, जो चीजें हैं, कानून कायदे हैं, उसका पालन करना है, तो उस मैटर में कहीं कैजुअलिटी ना बन जाए, ठीक है। तो ये था इस एडिटोरियल में। अगर आप एडिटोरियल्स 2 प्राप्त करना चाहते हैं पर डे के, तो आपको ये ऐप जो है वो डाउनलोड करना है, ठीक है। इस एप्लीकेशन में आपको 2 एडिटोरियल्स पर डे मिलेंगे।
दोनों का PDF मिलेगा। जो आप 5 बजे एडिटोरियल देखते हो वो सुबह 8-9 बजे के करीब यहाँ पे अपडेट हो जाता है। एक लेट नाइट को मिल जाता है। दोनों का PDF मिलता है। सेकंड एडिटोरियल का जो मैं पढ़ाता हूँ वो आपको बोर्ड पर नहीं मिलेगा, वो सीधा मोबाइल स्क्रीन पर आपको मिलेगा। थोड़ा सा एक खास फर्क ध्यान रखें। इसके अलावा काफ़ी सारे पेड कोर्सेज हैं, जिसमें हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन वाला बैच है, कॉमन एरर का प्रैक्टिस बैच है, क्लोज टेस्ट और पैराजंबल वाला बैच है, एक ग्रामर का बैच है, ई बुक्स हैं। तो बहुत सारी नई चीज़ें यहाँ पे हैं, तो इस ऐप को डाउनलोड आप करें और एक लाइक और एक शेयर जरूर करके जाएं। मिलते हैं अब कल एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। थैंक्स अ लॉट।